ये देखिए बोलेरो का एसीएम है। डेल्फी 2.5 और ये मेरा खुद का बनाया हुआ कैन बॉक्स है। ये देखिए बनाया हुआ है मैं, इधर ईमो के लिए बनाया हूँ। ईमो को वायरिंग है, इमोबिलाइजर भी लगाया हूँ। देखिए मैं अपने खुद हाथों से बनाया इसको, और इसमें मैं स्कैनिंग करके भी दिखाएगा आपको। इसमें स्कैनिंग करके दिखाएगा। महिंद्रा बोलेरो का है तो महिंद्रा में जाएंगे। बोलेरो EX मॉडल हेल्थ रिपोर्ट। देखिए स्कैनिंग चालू हो गया। अगर वायरिंग में मेरा कुछ प्रॉब्लम होता है, स्कैनिंग नहीं होता, मगर ये गाड़ी पूरी तरह, ये एसीएम पूरी तरह से स्कैनिंग हो रहा है। ये देखिए वायरिंग लगाया हूँ मैं। इसका वायरिंग कनेक्शन जो है उसका मैं डिटेल आपको दे दूंगा वीडियो में, कौन सा पिन में क्या लगाना है। ये देख रहे येलो वाला जो वायर है कैन हाई का है और एक कैन लो का है। ये रिले ऑन होने पर डायरेक्ट इसमें सप्लाई आता है पॉजिटिव, और ब्लैक कलर का ग्राउंड है। और ये जो ब्लैक दिख रहा है आपको वो रिले को जाता है, निगेटिव सप्लाई जो देता है तो रिले ऑन होता है। इसका कनेक्शन मैं यहाँ लगाया हुआ हूँ। मैंने एक टेम्पररी इसको टेस्टिंग करने के लिए, कोडिंग करने के लिए बनाया हूँ। अभी भी देखिए मेरा स्कैनिंग चालू है। हंड्रेड % हो गया। ऊपर देखेंगे तो आया है पैसेंजर व्हीकल ब्लोअर। देखिए ये सब इतना 18 कोड दिखा रहा है। 18 कोड इसलिए दिखा रहा है क्योंकि वायरिंग सब निकाला हुआ है, टेबल पे स्कैनिंग हो रहा है, इसके लिए सब हिस्ट्री में दिखा रहा है। हिस्ट्री में दिखाना तो यानी कोई फॉल्ट नहीं है, फॉल्ट इसमें नहीं है कुछ भी। करंट दिखा रहा है क्योंकि वायर निकला हुआ है। ये देखिए ईमो का भी दिखा रहा है। ईमो में चाबी नहीं लगाया हूँ और इसका इमोबिलाइजर अलग है, इसके लिए दिखा रहा है। इसे फोल्ड को क्लियर करूँगा, क्लियर भी होगा। ये देखिए क्लियर हो गया। बाकी का ये जो है कोडिंग करेंगे तो जाएगा। ये मेरा खुद का बनाया हुआ है कैन बॉक्स। अगर आपको इसके बारे में भी डिटेल चाहिए तो बताइएगा, मैं इसमें डाल दूंगा डिटेल, क्या क्या लगता है, कौन सा पिन कैसा देना पड़ता है, किसका वोल्टेज देना है। मैंने इसका सप्लाई डायरेक्ट बोर्ड से लगाया है। और ये ECM का मैं डायग्राम आपको मैं इसमें दे देता हूँ, क्या है, कौन सा पिन में क्या जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। मेरे वीडियो बहुत लोग देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, इसकी वजह से मेरा चैनल ग्रोथ नहीं हो कर रहा है। तो आप लोग ज़रूर कीजिए। और किस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं वो भी बताइए, तो मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा।